Hello students, welcome back to your favorite YouTube channel Iit Jee tutorial, and I'm your physics teacher Subhasish Das. So today I'm coming back with the class 12 syllabus discussion, that is ray optics, and with the numerical discussions from mirror. We will see few numericals based on the mirror related situations with the basic questions, but the sign convention is a big issue for many of you. And that is the reason why, in spite of knowing the situations, in spite of knowing the formula based on a few basic sign conventions and based on the understanding about the actual situation, how to crack down a particular situations, you commit a mistake in many cases, and with this you lose many marks. So let's start with this. But before coming to this discussion, I would like to say to all of you, those who are coming first time on this channel, so please don't forget to subscribe this channel, because this is the one which can help you a lot in physics and of course in mathematics also. But though the activities of mathematics is not as huge as in it is in physics in this channel, so I would like to increase the maths video also. But right now, so those whoever are watching this video, please subscribe, because this is going to be an interesting video. Watch it till the end, and at the same time the channel will be very useful for you, so keep it in mind. So let's start. So this is an object, this is a point object, okay, located at a coordinate position is given -40, 1. What does it mean? That means here the position of the concave mirror, this is a concave mirror. So a concave mirror is placed in such a way so that its principal axis is lying on x axis. You can see the pole of the mirror is at the origin, and the mirror is placed on xy plane. Okay, so y axis is acting as a tangent to this mirror at its pole, right? So an object is placed on the principal axis at a distance 40 centimeter. This is 40 centimeter to the left of the mirror. That's why it is taken negative x axis. This is positive x axis. That's why x coordinate of this point object is saying -40, and it is above the principal axis, so positive towards positive y. So that's why it is +1. So height, the position of the object is 1 cm. This is 1 cm above the principal axis, and we have to find the position of the image. Where can be the point image found against this point object, right? So it's a very simple question. We know that the mirror formula for getting the image position against an object position for a particular concave mirror whose focal length is said to be 5 cm. So let's see. The mirror formula is known to us, 1/V + 1/U = 1/F. So while solving such problems, we must be careful about the magnitude placement in the particular formula along with the sign convention. Since object distance is given 40, so it is -40 because it is in front of the reflecting surface. We know that according to the sign convention, anything we measure, if this is the incident ray, for example, in this situation, okay, so along incident ray, this is the positive direction of measurement. Along incident ray, it is the positive direction of distance measured, right? And whenever you will be measuring, but all these distances will be measured from pole, so this is negative direction. This is negative direction of measurement. If we move against the incident ray direction measurement, it will be negative. So to measure the image distance from the pole, we have to move against the incident ray, that is leftward. Incident ray has to be towards the reflecting surface. Reflecting surface ki taraf hona chahiye incident ray, aur hamara measurement usse opposite ja raha hai na. To isliye -40 focal length. कॉनकेव मिरर का फोकल लेंथ, फोकल पॉइंट इधर होगा, है ना, ये फोकस होगा, तो ये 5 सेंटीमीटर दिया है, तो अगेन दैट विल बी मेजर्ड
against the incident ray, so that 2 will be minus. So these two given values, u minus 40 cm, f minus 5 cm, ये दोनों सेंटीमीटर पर दिया हुआ है. तो इससे क्या हो सकता है, हम लोग v कैलकुलेट कर सकते हैं. सो पुट द वैल्यू, पुट करो इसमें 1 बाई v प्लस ऑफ माइनस 1 बाई 40 इक्वल्स टू माइनस 1 बाई 5. तो यहाँ से हम लोग 1 बाई v को सॉल्व कर सकते हैं, 1 बाई 40 माइनस 1 बाई 5. तो सिंप्लीफाई करो, 1 माइनस 8 यानी कि ये कितना हो गया, माइनस 7 बाई 40, ठीक है ना. तो यानी इमेज डिस्टेंस v इज कमिंग माइनस 40 बाई 7, ठीक है. तो माइनस 40 बाई 7 नेगेटिव आ रहा है, यानी कि इमेज इज इन फ्रंट ऑफ द ऑब्जेक्ट, इन फ्रंट ऑफ द मिरर. ऑब्जेक्ट जिधर है, ऑब्जेक्ट साइड में इमेज पोजीशन बन रहा है. सो दैट मीन्स इट इज अ रियल इमेज. रियल इमेज बना बाय द कॉनकेव मिरर इन फ्रंट ऑफ द रिफ्लेक्टिंग सरफेस ड्यू टू द ऑब्जेक्ट प्लेस 40 सेंटीमीटर अवे. अब देखो इन टर्म्स ऑफ द हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट, है ना. हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट को अगर मैं ओ मान लूँ, ठीक है, या उसको एच वन मान लेता हूँ. हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट एच वन इज हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट. तो हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट इज गिवेन 1 cm, और उसको पॉजिटिव लेते हैं. क्यों पॉजिटिव लेते हैं, बिकॉज इट इज प्लेस्ड अबव प्रिंसिपल एक्सिस. और मान लो मेरे को एच टू हाइट ऑफ द इमेज बताना है, वो नहीं पता है, तब मैं एग्जैक्ट पोजीशन ऑफ इमेज बता सकूंगा, क्योंकि ऑब्जेक्ट इज नॉट लाइंग ऑन प्रिंसिपल एक्सिस, और करस्पॉन्डिंगली इमेज विल ऑल्सो नॉट लाई ऑन प्रिंसिपल एक्सिस. तो उसको वो हाउ फार अवे फ्रॉम प्रिंसिपल एक्सिस, हाउ फार अलॉन्ग द प्रिंसिपल एक्सिस, हाउ फार अवे फ्रॉम द पोल, दैट वी हैव गॉट एज माइनस 40 बाई 7, बट वी नीड टू नो हाउ फार अवे फ्रॉम प्रिंसिपल एक्सिस ऑल्सो. तो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, सिंस मैग्निफिकेशन, है ना, मैग्निफिकेशन मिरर में मैग्निफिकेशन होता है माइनस वी बाई यू, एंड दैट इज इक्वल टू हाइट ऑफ इमेज बाई हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है. तो देखो हम लोग यहाँ लिख सकते हैं माइनस ऑफ हमारा वी आ गया कितना, माइनस 40 बाई 7 दैट डिवाइडेड बाई कितना यू माइनस 40, और दिस इज इक्वल टू एच टू बाई एच वन वन. तो इधर मैं इसको सिंप्लीफाई कर दूंगा तो कितना हो जाएगा, देखो ये एक माइनस कटेगा और ये कितना हो गया, ये 40 भी कट गया, ये हो गया 1 बाई माइनस ऑफ 1 बाई 7 इक्वल्स टू एच टू, ठीक है. यानी कि हाइट ऑफ इमेज हो गया, देयरफॉर एच टू हो गया माइनस ऑफ 1 बाई 7 सेंटीमीटर. यानी कि फाइनल इमेज पोजीशन तब लिख सकते हैं, फाइनल इमेज पोजीशन, ठीक है, चूँकि ऑब्जेक्ट पोजीशन इमेज पोजीशन ऑब्जेक्ट पोजीशन कोऑर्डिनेट्स में दिया है, तो इमेज पोजीशन भी कोऑर्डिनेट लिख देंगे. तो माइनस 40 बाई 7 कॉमा माइनस 1 बाई 7, तो ये हो गया हमारा फाइनल इमेज पोजीशन ऑफ दिस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट प्लेस्ड इन फ्रंट ऑफ द कॉनकेव मिरर. तो इस तरह से हम लोगों को हर एक स्टेप का मैथमेटिकल एप्लीकेशंस को बहुत ही शांति से लेकिन एक्यूरेसी के साथ सॉल्व करना है. साइन कन्वेंशन पर विशेष ध्यान देना है वाइल डूइंग द रे ऑप्टिक्स रिलेटेड प्रॉब्लम्स. तो इस तरह से हम लोग और भी प्रॉब्लम्स डिस्कस करेंगे, आप पहले इसको अच्छी तरह से एक बार फॉलो कर लो, ठीक है. विल कंटिन्यू टू द सेकेंड क्वेश्चन. देखो सेकेंड क्वेश्चन में यहाँ प्रीवियस क्वेश्चन जैसे सिंगल मिरर पे था, सेकेंड क्वेश्चन दो मिरर पे है, एक कॉनकेव मिरर दूसरा कॉन्वेक्स. ये कौन सा है, ये हो गया कॉनकेव एंड दिस इज कॉन्वेक्स, है ना. तो कॉनकेव का फोकल लेंथ दिया हुआ है 10 सेंटीमीटर और कॉन्वेक्स का दिया है 15 सेंटीमीटर. दे आर प्लेस्ड ऑन अ कॉमन एक्सिस, तो प्रिंसिपल एक्सिस कॉमन लाइन है,
अच्छा अब देखो, वन ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड इन फ्रंट ऑफ द कॉनकेव मिरर, ठीक है, जिसका हाइट 2 सेंटीमीटर है एंड इट इज प्लेस्ड 30 सेंटीमीटर इन फ्रंट ऑफ द पोल ऑफ द कॉनकेव मिरर एंड बिटवीन द पोल ऑफ कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स, कॉनकेव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर के पोल के बीच में ये 70 सेंटीमीटर का डिस्टेंस गिवन है, फोकल लेंथ दिया है, ऑब्जेक्ट पोजीशन दिया है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट दिया है, पोल टू पोल दैट इज डिस्टेंस बिटवीन टू मिरर प्लेस्ड ऑन द कॉमन प्रिंसिपल एक्सिस दैट टू इज गिवन एंड नाउ इट इज सेड दैट टेकिंग फर्स्ट रिफ्लेक्शन ऑन कॉनकेव मिरर, ठीक है, हमको पहला रिफ्लेक्शन कहाँ लेना है, कॉनकेव मिरर में, मतलब फर्स्ट इमेज जो है कॉनकेव मिरर की वजह से बनेगा, फिर सेकेंड इमेज कॉन्वेक्स मिरर की वजह से बनेगा और तब मेरे को पता करना है कि व्हाट विल बी द फाइनल पोजीशन ऑफ द इमेज एज वेल एज व्हाट विल बी द नेचर ऑफ दैट इमेज फॉर्म्ड। सो फर्स्ट ऑफ ऑल केस वन, इसका फर्स्ट स्टेप करते हैं, केस वन किसको यूज करेंगे फॉर कॉनकेव मिरर एज सजेस्टेड, कॉनकेव मिरर, तो कॉनकेव मिरर के लिए मेरे को u1 फर्स्ट ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इज गिवेन माइनस 30 सेंटीमीटर बिकॉज इंसिडेंट रे कैसे जाएगा दिस वे एंड वी आर मेजरिंग ऑब्जेक्ट डिस्टेंस अवे फ्रॉम द ऑपोजिट टू द इंसिडेंट रे, सो फॉर रियल ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट डिस्टेंस विल बी ऑलवेज टेकन नेगेटिव, फाइन। फोकल लेंथ ऑफ द कॉनकेव मिरर दैट इज माइनस 10, फोकल लेंथ ऑफ द कॉनकेव मिरर नेगेटिव होता है क्योंकि उसका भी मेजरमेंट फ्रॉम पोल किधर जाके मेजर करना पड़ता है, अगेंस्ट द इंसिडेंट रे, है ना, इंसिडेंट रे के अगेंस्ट मेजर करेंगे तो यही कारण है कि फोकल लेंथ भी नेगेटिव होगा, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस भी लेफ्ट टू राइट मेजर कर रहे हैं, दिस डायरेक्शन मेजरमेंट विल बी कमिंग नेगेटिव एज बिकॉज इंसिडेंट रे इज राइट टू लेफ्ट एज पर द डायग्राम सजेस्ट, सो एनीथिंग मेजर्ड फ्रॉम पोल ऑपोजिट टू द इंसिडेंट रे विल बी नेगेटिव, सो यू वन नेगेटिव एफ वन नेगेटिव। अब मेरे को फर्स्ट इमेज का पोजिशन का डिस्टेंस नहीं पता है वी वन, तो वी विल कैलकुलेट इट बाई द यूज ऑफ फॉर्मूला वन बाई वी वन प्लस वन बाई यू वन इक्वल्स टू वन बाई एफ वन, तो इसमें सब्सटीट्यूट करते हैं वन बाई वी वन ये माइनस ऑफ वन बाई थर्टी इक्वल्स टू माइनस ऑफ वन बाई टेन, तो यहाँ से मेरा वन बाई वी वन का कैलकुलेशन आना चाहिए वो होगा प्लस ऑफ वन बाई थर्टी माइनस वन बाई टेन, ठीक है, तो सिंप्लीफाई कर दो तो कितना हो गया, सिंपली 10 माइनस 30 दैट इज माइनस 20 बाई 300, सिंपल कर दिया तो ये हो गया वी वन हो गया हमारा माइनस 15, ठीक है ना, एकदम माइनस 15 सेंटीमीटर हमारा क्या गया इमेज डिस्टेंस, यानी कि फर्स्ट इमेज अगर ये ऑब्जेक्ट पोजीशन है, ठीक है, विच वॉज 30 सेंटीमीटर, तो पहला इमेज हमारा प्रोबेबली यहाँ होगा इस पोजीशन पर हाफ है। अब सवाल उठता है कि ये रियल इमेज है तो जनरली हम लोग थ्योरेटिकली जानते हैं इन्वर्टेड होगा, फिर भी उसको कन्फर्म करना है तो कैसे कर सकते हैं, हाइट ऑफ इमेज, हाइट ऑफ इमेज मान लो आई वन मान लिया, ठीक है, बाई हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट को ओ वन ले लिया दैट इज इक्वल टू माइनस ऑफ वी बाई यू, तो वी हो गया हमारा माइनस 50 और यू था माइनस 30, तो ये हो गया माइनस हाफ, ठीक है ना, और ऑब्जेक्ट हाइट हमको पता है 2, ठीक है, तो इमेज हाइट कितना हो गया, इमेज हाइट हो गया माइनस ऑफ हाफ इन टू ऑब्जेक्ट हाइट को क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे 2 दैट इज इक्वल टू माइनस 1 cm, यानी कि हाइट हो गया नेगेटिव आया यानी इन्वर्टेड है ना, इरेक्ट नहीं है, नेगेटिव का मतलब है बिलो द प्रिंसिपल एक्सिस, तो इमेज कहीं ऐसे होगा, ठीक है, फर्स्ट इमेज विल बी प्लेस्ड बिटवीन पोल एंड रियल ऑब्जेक्ट, द फर्स्ट ऑब्जेक्ट गिवन उसके बिल्कुल बीचों बीच होगा और इन्वर्टेड होगा एंड हाफ ऑफ द साइज ऑफ द ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का हाइट 2 सेंटीमीटर है तो इसका हाइट आ रहा है 1 cm, ठीक है, तो दिस इज द फर्स्ट इमेज का अगर नेचर आर्गूमेंट करना है तो अबाउट फर्स्ट इमेज,
फर्स्ट इमेज के बारे में क्या लिख सकते हैं? फर्स्ट इमेज इज रियल इन्वर्टेड एंड स्मॉलर देन ऑब्जेक्ट, ठीक है ना। फर्स्ट इमेज का नेचर हो गया रियल इमेज इन्वर्टेड एंड स्मॉलर देन ऑब्जेक्ट। एंड नाउ अबाउट द सेकेंड इमेज पोजिशन, दैट इज फॉर केस टू। केस टू का सॉल्यूशन करेंगे तो केस टू फॉर कॉन्वेक्स मिरर, पहला तो हम लोग ने सॉल्व किया फॉर कॉन्केव मिरर, अब सॉल्व करेंगे कॉन्वेक्स मिरर। सो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस फॉर द सेकेंड केस विल बी 70 माइनस 15 यानी 55 सेंटीमीटर, और ऑफ कोर्स नेगेटिव माइनस ऑफ 70 माइनस 15, कारण ये पूरा डिस्टेंस देखो बिटवीन कॉन्केव मिरर एंड कॉन्वेक्स मिरर, ये अवेलेबल डिस्टेंस कितना दिया है 70 सेंटीमीटर, आउट ऑफ विच ये मेरा फर्स्ट केस में कितना आया सॉल्यूशन 15 सेंटीमीटर फर्स्ट इमेज, तो जो रेस्ट ये 55 सेंटीमीटर हुआ। सो यानी कि फर्स्ट इमेज विल एक्ट एज अ सेकेंड ऑब्जेक्ट फॉर कॉन्वेक्स मिरर। सो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो गया हमारा 55 माइनस 55, फोकल लेंथ मेरे को पता है इसका प्लस ऑफ 15, कारण इसका देखो फोकल पोजिशन कहाँ होगा, इधर होगा, तो दिस इज 15 सेंटीमीटर मेजर्ड दिस वे, और लाइट का जो प्रोपोगेशन होगा फर्स्ट इमेज के बाद, अगर ये जो एक्चुअली पीछे बन रहा है कॉनकेव मिरर का, ठीक है ना, तो यहाँ जो हमारा फर्स्ट इमेज जो बन रहा है वो 15 सेंटीमीटर फ्रॉम द पोल ऑफ द कॉन्केव मिरर बना, दैट विल एक्ट एज एन ऑब्जेक्ट फॉर द सेकेंड केस, दैट इज फॉर द कॉन्वेक्स मिरर। तो उसका फोकल लेंथ 15 सेंटीमीटर, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस माइनस 55, तो फिर उसका इमेज पोजिशन कैलकुलेट करने के लिए वी कैन फर्दर अप्लाई, फर्दर क्या अप्लाई कर सकते हैं, वही मिरर फार्मूला 1/v2 प्लस 1/u2 इक्वल्स टू 1/f2, ये यूज कर सकते हैं। तो यहाँ फिर से देखो, इफ़ यू सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज एज 1/v2 है ना, u2 है हमारा माइनस 1/55, दैट इज इक्वल टू 1/15, सिंप्लीफाई करो तो 1/v2 इक्वल्स टू 1/55 प्लस 1/15, ठीक है। अब देखो इसको सिंप्लीफाई करेंगे, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये मेरा आ जाएगा 14/165। ये तुम लोग थोड़ा सा चेक करके, मैं फर्दर उसमें समय नहीं बर्बाद कर रहा हूँ, ठीक है। इसका कैलकुलेटेड वैल्यू आएगा 14/165, यानी कि v2 फाइनल पोजीशन इज कमिंग पॉजिटिव ऑफ 165/14 सेंटीमीटर, ठीक है। अच्छा, ये v2 पोजीशन, इसका मतलब ये पॉजिटिव आया तो अगेन इट इज़ ऑन द अदर साइड ऑफ, यानी वर्चुअल इमेज होगा, पॉजिटिव आया बिहाइंड द मिरर तो डेफिनेटली वर्चुअल, ये क्या हो गया वर्चुअल इमेज। सेकेंड इमेज कैसा आया हमारा वर्चुअल इमेज। अब सवाल है कि ये वर्चुअल इमेज जो बना इसका साइज़ क्या होगा, हाइट क्या होगा, है ना, तो उसके लिए फिर से वही लिख सकते हैं मैग्निफिकेशन वाला फॉर्मूला, अब लिख सकते हैं I2/O2, ठीक है, दैट इज इक्वल टू माइनस ऑफ V2/U2। और फाइनल I2 मेरे को पता करना है, जबकि O2 इज़ द साइज ऑफ द ऑब्जेक्ट, जो फर्स्ट केस का इमेज साइज है वही सेकेंड केस में साइज ऑफ द ऑब्जेक्ट का काम करेगा, तो वो होगा माइनस 1 क्योंकि वो इन्वर्टेड था, दैट इज इक्वल टू माइनस ऑफ V2 इज 165/14 इंटू 1/ ये माइनस 55, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो कितना होगा, देखो तो ये हो गया हमारा, इधर माइनस माइनस कट दो, सो दिस इज I2 बिकम्स 3/14 सेंटीमीटर नेगेटिव,
3/14 सेंटीमीटर नेगेटिव, यानी कि फाइनल इमेज जो है बिहाइंड द मिरर, फाइनल इमेज जो बना फ्रॉम फॉर कॉन्वेक्स मिरर वो डेफिनेटली बिहाइंड द मिरर बना, वर्चुअल बना और क्या हुआ, इन्वर्टेड है, सेम इन डायरेक्शन एज दैट ऑफ द ऑब्जेक्ट। जो सेकेंड केस का ऑब्जेक्ट है वो इन्वर्टेड ऑब्जेक्ट है, तो इन्वर्टेड ऑब्जेक्ट के अगेंस्ट इन्वर्टेड इमेज बना, कितना डिस्टेंस में बना, दैट इज यहाँ से देख लो जो आया V2 165/14 सेंटीमीटर, 165/14 सेंटीमीटर बिहाइंड द मिरर बना, वर्चुअल बना, इन्वर्टेड बना, ठीक है। सो दिस इज द वे वी कैन डिस्कस अबाउट द पोजिशन एंड बाई द यूज ऑफ मैग्निफिकेशन वी कैन फाइंड द हाइट ऑफ द इमेज कंपेयरिंग इट विद द हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट ऑल्सो। सो यू नीड टू memorize the formula correctly, and apart from not only the memorizing formula is important, important is that how do you understand the situation with the proper convention। तो इसके लिए ज़रूरी ये है कि हर चीज़ का with proper sign convention आप practice कीजिए, and you need to have a lot of questions practice to get a command and accuracy in this particular type of questions। So I hope this was an interesting video for you, you might have learned it carefully and you will be doing it for the coming videos as well। So please subscribe if you are coming first time, and all those who are already the subscribed viewers, for you I want to say that many more things are going to come, continue, keep watching this channel, okay, thank you।